शोरापुर तालुका ज़िला यादगीर के देवापुर क्रॉस पर मंगल 27 जनवरी की शाम लॉरी और ट्रैक्टर में तसादुम का हादसा पेश आया। लॉरी और ट्रैक्टर एक दूसरे से टकरा गए। ट्रैक्टर ड्राइवर निंगन्ना कमदगी 24 साला ने ट्रैक्टर से कूदकर अपनी जान बचाई। उसे मामूली जख्म आए हैं। मुकामी लोगों का कहना है कि देवापुर क्रॉस पर सड़क तंग होने की वजह से अक्सर हादसात पेश आते हैं।